दोस्तों, शकुन शास्त्र के अनुसार यदि आप कोई पूजा पाठ, हवन, धार्मिक अनुष्ठान या यज्ञ करने जा रहे हैं और शुरुआत में शुरू करते ही आपको छींक आ जाती है, तो यह अत्यंत अशुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि आप जिस भी मनोकामना के लिए यज्ञ पूजा पाठ कर रहे हैं वह संपूर्ण नहीं होगी, या कि ऐसा कह सकते हैं कि आपका धार्मिक अनुष्ठान पूर्ण नहीं माना जाता।